भैया जी, हाँ गुरु। आप लाठी का क्यों प्रयोग करते हैं? तो सुनो गुरु, लाठी के बहुत सारे प्रयोग हैं। लाठी का सबसे पहला प्रयोग, अगर आप किसी को मारते हैं तो उसका सर फट जाएगा लेकिन वो मरेगा नहीं। और दूसरी बात, लाठी हम देसी लोगों की शान है, क्योंकि हम लोग बंदूक का सलाह न लेकर लाठी का प्रयोग करते हैं, और इसीलिए अपना शस्त्र अपने हाथ। आपका तो स्टाइल ही अलग है भैया जी। दिल का भौकाल ही अलग है। कई हजारों पे भारी है महाराज का जलवा जारी है। कई हजार